भारतीय सेना का एक जवान क्रूज शिप से घर लौट रहा था। शिप गहरे समुद्र के बीचों बीच अपनी रफ्तार से चल रहा था, लेकिन तभी कुछ आतंकवादी हेलीकॉप्टर से रस्सियों के सहारे शिप पर उतरे और हथियारों के दम पर उन्होंने तेजी से कैप्टन और यात्रियों को बंधक बना लिया। तभी जवान ने मौका देखकर एक आतंकी को जोरदार पंच मारकर गिरा दिया, जिससे बाकी आतंकियों ने फौरन जवान पर गोलियां चलानी शुरू कर दी। लेकिन जवान ने भी खुद को बचाते हुए फायरिंग शुरू की और चारों आतंकी को मार गिराया। फिर सभी बंधकों को सुरक्षित बचा लिया, लेकिन किसी ने जवान को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।